जैसे स्वेट यागुनु वेपर आओ आओ मेरे पास आओ वेपर आओ मेरी सर्दी भगाओ रेसिपी बताओ आओ मेरे पास आओ मेरे पास आओ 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 सर्दी भगाओ जल्दी बुलाओ फिर मैं सो जाऊंगा फिर मैं सो जाऊंगा हाँ यू आर गुड आपको गर्म लग गया पहला हे कैसे करेगा पाणी हे पाणी याच्या वरतून येते गुणू याच्या खालून याच्या खाली पाणी गरम होते गरम झाल्यामुळे याच्यातून वेपर येते गुणू चला वेपर घ्या आओ आओ मेरे पास पुढे आगे हम है छोटे बच्चे हम है दिल के सच्चे हमें दिल के हम है छोटे बच्चे हम है छोटे बच्चे हमारे दांत है कच्चे हम है दिल के सच्चे हम है छोटे बच्चे हम है छोटे बच्चे हे बघ खूप गंदी पेपर आली गंदी गंदी नाही गुण वेपर येऊ लागली हम है छोटे बच्चे हमारे दांत है कच्चे खाऊन टाका गुण वेपर या लंबी श्वास घ्या आबा कशी करता एक्सरसाइज गुणू करा करून दाखवा नाही जायचं याच्यात नाही गुणू याच्यातच राहतो ठेवा म्हणा गुणू हम है छोटे बच्चे हमारे बच्चे हम है दिल के सच्चे हम है छोटे बच्चे मम्मा की चपाती गोल गोल पापा के गोल गोल ऊपर पंखा गोल गोल नीचे पृथ्वी गोल गोल ऊपर चंदा गोल गोल ब्रेड गोल बर्गर गोल बर्गर गोल पिज्जा गोल बॉल गोल ब्रेड गोल आबा का चश्मा गोल गोल आजी की टिकली गोल गोल आजी की टिकली गोल गोल हम भी गोल तुम भी गोल ब्रेड गोल बर्गर गोल पिज्जा गोल आगे हम भी गोल तुम भी गोल सारी दुनिया गोल मटर गोल मटोल वेपर मध्ये लावलो आपण वेपर मध्ये लावलो वेपर घेऊ लागलो बघ आपण वेपर मध्ये आहे वेपर मध्ये आपण आओ मेरे पास आओ मेरी सर्दी भगाओ मना मेरी सर्दी भगाओ मुझे कल स्कूल जाना है मुझे कल स्कूल जाना है मुझे कल स्कूल में पेंटिंग करना है मैं पेंटिंग करूंगा स्कूल में जाऊंगा मेरे दोस्तों से मिलूंगा मेरे दोस्तों से मिलूंगा उनके साथ खेलूंगा उनके साथ खेलूंगा मुझे और गणपति का आइडॉल को भी पेंट करना है गणपति पेंट करना है हाँ इसीलिए मेरी सर्दी जल्दी भगाओ इसलिए मेरी सर्दी
भगाओ। और मेरा कप छू मंतर कर दो। और मेरा कप छू मंतर कर दो। मैं तुमको डेली लूंगा वेपर। मैं तुमको डेली लूंगा व्यापारी। हाँ, आई एम गुड बॉय। आई एम गुड बॉय। हेल्प मी। हेल्प मी। इगले बस चला। बाळ गणेश कोणत्या रंगाचा असते? बाळ गणेश, हा. बाळ गणेशचा रंग आपण जो देऊ तो असते गुणू. हम्म? आम्ही देतो गणपतीला. तुम्हाला कोणते कोणते कलरचे नाव माहिती आहे गुणू सांगा. ब्ल्यू, हा? रेड, हा? पर्पल, हा? येलो, हा? ब्लू. हा? This is blue. हम्म. This is white. हा. This is blue. हा. This is black. हा. This is blue. हा. आणखी कोणते कलर माहिती आहे This गुणू is तुम्हाला सांगा. blue. This is blue. हा. कोणते कोणते कलर माहिती आहे गुणू तुम्हाला. Yellow, हा? green, हम्म. हम्म. yellow, हम्म. सांगा कोणते कोणते कलर माहिती आहे तुम्हाला. white, green, हम्म. white, ब्लैक, black, पिंक pink, और this color. हम्म. This color. पर्पल कलर, Purple. ऑरेंज, ऑरेंज. Orange. हम्म. और आपको फ्रूट्स कौन सा पता है गुनू. Yellow, फ्रूट्स. mango, हाँ. orange, हाँ. pineapple, हाँ. grapes, हाँ. papaya, हाँ. mango. मैंगो. कीवी. Yes, I like kiwi. You like kiwi? Yes. And what about orange? No. You don't like orange? Hmm? No, I not orange. Which fruit you like, Gunu? Apple. Apple. Huh. Hmm. And which vegetables you like, Gunu? Cucumber. Cucumber. Palak. Spinach. Methi. Huh. Bitter gourd. Yes. Bitter gourd you like? Yes. चला बस.